चाहिए या नहीं? इसे तोड़कर पैनकेक के ऊपर डालते हैं, फिर उसके ऊपर एक और पैनकेक रखते हैं। चाहिए या नहीं? बहुत बदबू आ रही है। नहीं चाहिए, नहीं। चाहिए या नहीं? जरा सोचता हूं। हाँ, चाहिए। अब ऊपर बराबर से चॉकलेट सॉस लगाया जाता है, फिर एक और पैनकेक रखा जाता है। चाहिए या नहीं? चाहिए या नहीं? अब ऊपर ढेर सारी चॉकलेट चिप्स बिखेर दी जाती हैं, फिर एक और पैनकेक। चाहिए या नहीं? चाहिए या नहीं? अब थोड़ा टमाटर केचप भी डाल देते हैं। अब इसे काटा जा सकता है। ये लो, आधा तुम्हारा। चलो, अब खाना शुरू करते हैं।